एक गांव में एक बोलने वाली बिल्ली रहती थी। उसने टमाटर की छोटी सी खेती शुरू की। रोज पानी देती और प्यार से बातें करती। धीरे धीरे टमाटर लाल और चमकदार हो गए। बिल्ली ने खुशी खुशी फसल तोड़ी, टोकरी में भर कर बाजार ले गई। लोग हैरान रह गए। बिल्ली और किसानी। टमाटर बिक गए, बिल्ली खुश हो गई। सीख: मेहनत कभी बेकार नहीं जाती।